अगर आप खांसी से काफ़ी दिनों से परेशान हैं, काफ़ी पुरानी खांसी आपको ठीक नहीं हो रही है, तो मैं आपको एक सिरप बताता हूँ, जिसे लेने के बाद आपका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो उस सिरप का नाम है वेनेड्रिल सिरप। वेनेड्रिल सिरप बहुत बढ़िया रिजल्ट देता है, कैसी भी खांसी हो वो काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट देगा। और इस सिरप को आपको 5 ml सुबह और 5 ml शाम लेना है। बहुत बेहतर रिजल्ट देगा आपको, बिल्कुल आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।